हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल ऑफ एजे क्लासेस 2882। आज हम पढ़ेंगे क्लास 9th इंग्लिश मोमेंट्स चैप्टर 5 द हैप्पी प्रिंस का पार्ट 4। इट वाज इजी इनफ टू गेट इन एज देयर वाज अ होल इन द रूफ। अंदर जाना बहुत आसान था क्योंकि छत में एक होल था। थ्रू दिस ही डार्टेड एंड कैम इनटू द रूम। उस छेद के थ्रू वो छलांग लगाता है। The young man had buried in his hands. Young man ने अपने सिर को अपने हाथों में दबा रखा था. So he did not hear the flutter of the bird's wing. इसलिए उसने birds के पंखों की आवाज़ भी नहीं सुनी. And when he looked up, और जब उसने ऊपर देखा, he found the beautiful sapphire lying on the withered violets. उसने देखा कि मुरझाए हुए प्लांट्स के पास एक ब्यूटीफुल सफायर देखा. I am beginning to be appreciated, he cried. खुशी से प्लेराइट कहता है कि अब मुझे तारीफ मिलने लगी है. This is from some great admirer. ये शायद किसी admirer ने भिजवाया है. Now I can finish my play. अब मैं अपना नाटक फिनिश कर सकता हूँ. एंड ही लुक्ड क्वाइट हैप्पी. और वो बहुत खुश लग रहा था वो सफ़ायर पाने के बाद. द नेक्स्ट डे द स्वॉलो फ्ले डाउन टू द हार्बर. स्वॉलो उड़ के बंदरगाह पे जाता है. ही सेट ऑन द मास्ट ऑफ अ लार्ज वेसल. वो शिप के मास्ट पे बैठ जाता है. शिप के ऊपर वाले पार्ट को मास्ट कहते हैं. एंड वॉच द सेलर्स वर्किंग. और शिप चलाने वालों को काम करते हुए देखता है. आई एम गोइंग टू इजिप्ट, क्राइड द स्वॉलो. मैं इजिप्ट जा रहा हूँ, स्वॉलो खुशी से कहता है. बट नोबडी माइंडेड. लेकिन उसकी तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया. एंड व्हेन द मून रोज. और जब चांद आता है यानी जब रात हो जाती है. फ्लेव बैक टू द हैप्पी प्रिंस. फिर वो वापस हैप्पी प्रिंस के पास आता है. आई हैव कम टू बिड यू गुड बाय, ही क्राइड. स्वॉलो कहता है हैप्पी प्रिंस को, मैं आपको गुड बाय कहने के लिए आया हूँ. स्वॉलो स्वॉलो लिटिल स्वॉलो, सेड द हैप्पी प्रिंस. स्वॉलो स्वॉलो छोटे स्वॉलो. प्रिंस कहता है विल यू नॉट स्टे विद मी वन नाइट लॉन्गर. क्या तुम एक रात के लिए मेरे साथ नहीं रुक सकते. इट इज़ विंटर, आंसर्ड द स्वॉलो. स्वॉलो कहता है विंटर्स आ चुकी हैं. एंड द स्नो विल सून बी हियर. और जल्दी ही बर्फ़ भी गिरने लगेगी यहाँ पे. इन इजिप्ट द सन इज़ वार्म ऑन द ग्रीन पाल्म ट्रीज. इजिप्ट में पाल्म के ग्रीन ग्रीन ट्रीज पे सन बहुत गर्म है. एंड द क्रोकोडाइल्स लाई इन द मड. और क्रोकोडाइल्स मिट्टी में अंदर लेटे हुए हैं. एंड लुक लेजली अबाउट दैम. और वो लेजली अपने चारों तरफ देखते रहते हैं. इन द स्क्वायर बिलो, नीचे चौराहे पर. सेड द हैप्पी प्रिंस. हैप्पी प्रिंस कहता है दैट स्टैंड्स अ लिटिल मैच गर्ल. वहाँ पे माचिस बेचने वाली गर्ल खड़ी है. शी हैज़ लेट हर मैच फॉल इन द गटर. उसकी माचिस गटर में गिर गई हैं. एंड दे आर ऑल स्पॉइल्ड. और वो सारी खराब हो गई हैं गीली होने की वजह से. हर फादर विल बीट हर. उसके फादर उसको मारेंगे. इफ़ शी डज नॉट ब्रिंग होम सम मनी. अगर वो घर पे कुछ पैसे नहीं लाई. एंड शी इज़ क्राइंग. और फिर वो रोने लगी. शी हैज़ नो शूज़. उसके पास पहनने के लिए शूज़ नहीं है. उसके पास मोज़े भी नहीं हैं. एंड हर लिटिल हेड इज़ बेयर. और उसका छोटा सा सिर भी बैर है. सर के ऊपर ओढ़ने के लिए भी उसके पास कुछ नहीं है. प्लक आउट माई अदर आई एंड गिव इट टू हर. मेरी दूसरी आँख निकाल के उसको दे दो. एंड हर फादर विल नॉट बीट हर. फिर उसके फादर उसको नहीं मारेंगे. आई विल स्टे विद यू वन नाइट लॉन्गर, सेड द स्वॉलो. स्वॉलो ने कहा मैं तुम्हारे साथ एक और रात रुकूंगा. बट आई कैनॉट प्लक आउट योर आई. लेकिन मैं तुम्हारी आँख नहीं निकाल सकता. यू वुड बी क्वाइट ब्लाइंड देन. अगर मैं तुम्हारी दूसरी आँख भी निकाल दूंगा तो तुम बिल्कुल ब्लाइंड हो जाओगे. स्वॉलो स्वॉलो लिटिल स्वॉलो, एट द प्रिंस. स्वॉलो स्वॉलो छोटे स्वॉलो. प्रिंस कहता है डू एज आई कमांड यू. तुम वैसा ही करो जैसा मैंने तुम्हें करने के लिए कहा है. सो ही प्लग्ड आउट द प्रिंस अदर आई. वो प्रिंस की दूसरी आँख भी निकाल लेता है.
एंड darted डाउन विद इट, और नीचे की तरफ उसको लेके उड़ जाता है। He swooped past the match girl, वो तेजी से माचिस बेचने वाली लड़की के पास से गुजरता है। And slipped the jewel into the palm of her hand, और जब वो तेजी से उसके पास से गुजरता है तो हैप्पी प्रिंस की आंख को उस लड़की की हथेली पे गिरा देता है। What a lovely bit of glass, कितना प्यारा कांच है। Cried the little girl, वो लड़की खुशी से चिल्लाती है। And she ran home laughing, और हंसते हुए घर चली जाती है। Then the swallow came back to the prince, फिर swallow वापस हैप्पी प्रिंस के पास आता है। You are blind now, he said, वो कहता है अब तुम ब्लाइंड हो चुके हो। So I will stay with you always, इसीलिए अब मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा। No little swallow, said the poor prince, नहीं छोटे स्वालो, बेचारा प्रिंस कहता है। You must go away to Egypt, तुम्हें इजिप्ट जाना ही होगा। No, I will stay with you always, said the swallow, नहीं मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा, स्वालो कहता है। And he slept at the prince's feet, और वो प्रिंस के पैरों में जाके सो जाता है। All the next day he sat on the prince's shoulder and told him stories of what he had seen in the strange lands. अगले दिन वो प्रिंस के कंधे पे बैठ के कहानियाँ सुनाता है उन स्ट्रेंज जगह की जहाँ पे वो घूम के आया हुआ है। Dear little swallow, said the prince, प्यारे छोटे स्वालो, प्रिंस कहता है। You tell me of marvelous things, तुम मुझे शानदार चीज़ों के बारे में बता रहे हो। But more marvelous than anything is the suffering of men and women, लेकिन सबसे शानदार चीज़ है लोगों के दुख दर्द। There is no mystery so great as misery, कोई भी सीक्रेट इतना बड़ा नहीं होता जितना मिजरी होता है। Fly over my city, little swallow, मेरे शहर के ऊपर उड़ो छोटे स्वालो। And tell me what you see there, और मुझे बताओ कि तुम वहाँ क्या देखते हो। So the swallow flew over the great city, तो स्वालो उस बड़े शहर के ऊपर उड़ता है। And saw the rich making merry in their beautiful houses, और देखता है कि रिच लोग अपने ब्यूटीफुल हाउस में खुशियाँ मना रहे हैं। While the beggars were sitting at the gates, जबकि भिखारी उनके गेट्स पे बैठे हुए हैं। He flew into dark lands, वो अंधेरी गलियों में उड़ता है। And saw the white faces of starving children, और भूख से मर रहे बच्चों के सफ़ेद चेहरे देखता है। Looking out listlessly at the black streets, जो काली गलियों में बिना किसी उम्मीद के देख रहे थे। Under the archway of a bride, two little boys were lying in each other's arms to try and keep themselves warm. एक ब्रिज के आर्कवे के नीचे दो छोटे लड़के एक दूसरे के बाहों में कसे हुए लेटे हुए थे ताकि वो एक दूसरे को ठंड से बचा सकें। How hungry we are, हम कितने भूखे हैं, वो कहते हैं। You must not lie here, shouted the watchman, तुम लोगों को यहाँ रेस्ट नहीं करना चाहिए, वॉचमैन चिल्लाता है। And they wandered out into the rain, और फिर वो बारिश में इधर उधर घूमने लगते हैं। Then he flew back and told the prince what he had seen, फिर वो वापस उड़ के आता है और प्रिंस को बताता है जो भी उसने देखा। I am covered with fine gold, said the prince, मैं फाइन गोल्ड से कवर्ड हूँ, प्रिंस कहता है। You must take it off, लीफ बाय लीफ, तुम एक एक लीफ को निकालो। And give it to the poor, और गरीबों को दे दो। The living always think that gold can make them happy, जिंदा लोगों को हमेशा लगता है कि उन्हें गोल्ड खुश रख सकता है। Leaf after leaf of the fine gold the swallow picked off, till the happy prince looked quite dull and grey. फाइन गोल्ड के लीफ एक एक करके स्वॉलो पिक करता रहा और गरीबों में बांटता रहा। तब तक ऐसा करता रहा जब तक हैप्पी प्रिंस का सारा गोल्ड नहीं निकल गया। लीफ आफ्टर लीफ ऑफ द फाइन गोल्ड ही ब्रॉट टू द पुअर, एक एक करके वो गरीबों में उन लीव्स को बांटता रहा। एंड द चिल्ड्रंस फेस ग्रेव रोजियर, और बच्चों के चेहरे खुशी से पिंक हो गए थे। एंड दे हैड लाफ्ड एंड प्लेड इन द स्ट्रीट, और अब वो हंसने लगे और खुशी से गलियों में खेलने लगे। वी हैव ब्रेड नाउ, दे क्राइड,
वो खुशी से कहते हैं कि अब हमारे पास रोटी है। Then the snow came, फिर बर्फ गिरने लगती है। And after the snow came the frost, और स्नो के बाद फ्रॉस्ट आ जाती है। ठंड में पत्तों पर ओस गिरती है और जब वो ओस जम जाती है तो उसको फ्रोस्ट बोलते हैं। The streets looked as if they were made of silver, तो स्ट्रीट्स ऐसी दिखाई दे रही थी कि जैसे वो सिल्वर से बनी हुई हो। Everybody went about in furs, हर किसी ने फर के बने हुए गर्म कपड़े पहने हुए थे। And the little boys wore scarlet caps, छोटे लड़कों ने ब्राइट रेड कलर की कैप पहनी हुई थी। And scattered on the ice, और वो आइस के ऊपर स्केटिंग कर रहे थे। The poor little swallow grew colder and colder, बेचारा छोटा swallow और ठंडा होता जा रहा था। But he would not leave the prince, he loved him too well, लेकिन वो प्रिंस को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। He picked up crumbs outside the baker's door when the baker was not looking. स्वालो बेकर के दरवाजे के बाहर से ब्रेड के टुकड़ों को उठा लेता था जब बेकर की नजरें कहीं और होती थी। And tried to keep himself warm by flapping his wings, और अपने विंग्स को फ्लैप करके अपनी बॉडी को गर्म रखने की कोशिश करता था। But at last he knew that he was going to die, लेकिन लास्ट में उसको पता चल गया कि अब वो मरने वाला है। He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more. उसके पास सिर्फ इतनी ही ताकत बची थी कि वो एक बार और उड़ के प्रिंस के कंधे पे जाके बैठ सकता था। गुड बाय डियर प्रिंस, ही मर्मर्ड। गुड बाय प्यारे प्रिंस, उसने कम आवाज में कहा। विल यू लेट मी किस योर हैंड, क्या मैं तुम्हारे हैंड पर किस कर सकता हूँ। आई एम ग्लैड दैट यू आर गोइंग टू इजिप्ट एट लास्ट लिटिल स्वालो, सेड द प्रिंस। मैं खुश हूँ कि तुम लास्ट में इजिप्ट जा रहे हो, छोटे स्वालो, प्रिंस कहता है। यू हियर, तुम यहाँ पर बहुत देर तक रुके हो। बट यू मस्ट किस मी ऑन द लिप्स फॉर आई लव यू, लेकिन तुम मेरे हाथ पर नहीं बल्कि मेरे लिप्स पर किस करना चाहिए। इट इज़ नॉट टू इजिप्ट दैट आई एम गोइंग, सेड द स्वालो। स्वालो कहता है जहाँ मैं जा रहा हूँ वो इजिप्ट नहीं है। आई एम गोइंग टू द हाउस ऑफ डेथ, मैं मौत के घर जा रहा हूँ। डेथ इज़ द ब्रदर ऑफ स्लीप, इज़ ही नॉट, मौत नींद का ब्रदर है, क्या ऐसा नहीं है। एंड ही किस्ड द हैप्पी प्रिंस ऑन द लिप्स, और ऐसा कहते हुए वो प्रिंस के लिप्स पे किस करता है। डेड एट हिज फीट, फिर मर जाता है प्रिंस के पैरों पे, उसकी लाश गिर जाती है। एट दैट मोमेंट अ करियस क्रैक साउंडेड इनसाइड द स्टैचू, उसी वक्त किसी चीज़ के टूटने की आवाज़ आई स्टैचू के अंदर से। एज इफ समथिंग हैड ब्रोकन, वो आवाज़ ऐसी थी जैसे कुछ टूट गया हो। द फैक्ट इज दैट द लीडन हर्ट हैड स्नैप्ड राइट इन टू, लीड का बना हुआ हर्ट दो हिस्सों में टूट गया था। इट सर्टेनली वॉज अ ड्रेडफुली हार्ड फ्रॉस्ट, ये शायद फ्रॉस्ट की वजह से हुआ होगा। अर्ली द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगले दिन सुबह सुबह, द मेयर वॉज वॉकिंग इन द स्क्वायर बिलो इन कंपनी विद द टाउन काउंसिलर्स, मेयर अपने टाउन काउंसिलर्स के साथ चौराहे पर घूम रहा था। एज दे पास्ड द कॉलम ही लुक्ड अप एट द स्टैचू, जैसे ही वो उस कॉलम के पास से गुजरे तो मेयर ने ऊपर स्टैचू की तरफ देखा। डियर मी, हाउ शैबी द हैप्पी प्रिंस लुक्स, ही सेड, उसने कहा ये हैप्पी प्रिंस अब कितना बुरा लग रहा है। हाउ शैबी इंडीड, क्राइड द टाउन काउंसिलर्स, कितना बुरा, हाँ सही कह रहे हो सर, बहुत बुरा लग रहा है। हु ऑलवेज एग्रीड विद द मेयर, जो हमेशा मेयर से एग्री करते थे। एंड दे वेंट अप टू लुक एट इट, और फिर वो ऊपर की तरफ चढ़ के गए उस हैप्पी प्रिंस को देखने के लिए। द रूबी हैज़ फॉलन आउट ऑफ हिज स्वॉर्ड, रूबी उसकी तलवार से गिर चुका था। हिज आइज आर गॉन, उसकी आंखें जा चुकी थी। एंड ही इज़ गोल्डन नो लॉन्गर, सेड द मेयर, और अब उसके ऊपर गोल्ड नहीं था, मेयर कहता है। इन फैक्ट ही इज़ अ लिटिल बेटर देन अ बेगर, ये तो अब भिखारी से थोड़ा ही अच्छा दिख रहा है। लिटिल बेटर देन अ बेगर,
सेड द टाउन काउंसलर्स। टाउन काउंसलर्स कहते हैं, हाँ सर, भिखारी से थोड़ा ही अच्छा दिख रहा है। एंड हियर इज एक्चुअली अ डेड बर्ड एट हिज फीट, कंटिन्यूड द मेयर। और देखो, इसके पैरों पे एक मरा हुआ बर्ड भी गिरा हुआ है। मेयर ने कहा, वी मस्ट रियली इशू अ प्रोक्लेमेशन दैट बर्ड्स आर नॉट टू बी अलाउड टू डाई हेयर। हमें एक ऐलान करना चाहिए कि बर्ड्स को यहाँ मरना मना है। एंड द टाउन क्लर्क मेड अ नोट ऑफ द सजेशन। और टाउन क्लर्क ने मेयर की इस सजेशन को नोट कर लिया कि हम अनाउंस करेंगे कि बर्ड्स को यहाँ मरने की परमिशन नहीं है। सो दे पुल्ड डाउन द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्रिंस। तो उन्होंने उस हैप्पी प्रिंस के स्टैचू को गिरा दिया। एज ही इज़ नो लॉन्गर ब्यूटीफुल, ही इज़ नो लॉन्गर यूजफुल। क्योंकि अब ये ब्यूटीफुल नहीं है, यूजफुल नहीं है हमारे लिए, सेड द आर्ट प्रोफेसर एट द यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी का आर्ट प्रोफेसर कहता है, देन दे मेल्टेड द स्टैचू इन अ फर्नेस। फिर वो उस स्टैचू को भट्टी में मेल्ट करता है। व्हाट अ स्ट्रेंज थिंग, कितनी अजीब सी बात है, सेड द ओवरसीयर ऑफ द वर्कमैन एट द फाउंड्री। उस भट्टी पे मजदूरों का लीडर कहता है, दिस ब्रोकन लीड हार्ट विल नॉट मेल्ट इन द फर्नेस। ये लीड का बना हुआ टूटा हुआ दिल इस भट्टी की आग में भी नहीं पिघल रहा है। वी मस्ट थ्रो इट अवे, हमें इसको फेंकना चाहिए। सो दे थ्रो इट ऑन अ डस्ट हीप वेयर द डेड स्वॉलो वॉज आल्सो लाइंग। जहाँ पे मरा हुआ स्वॉलो भी पड़ा हुआ था। ब्रिंग मी द टू मोस्ट प्रेशियस थिंग्स इन द सिटी। मुझे इस शहर की दो सबसे कीमती चीज़ ला के दो, सेड गॉड। गॉड अपने एक फरिश्ते को कहता है। एंड द एंजल ब्रॉट हिम द लीडन हार्ट एंड द डेड बर्ड। और फरिश्ता गॉड को वो लीड से बना हुआ टूटा हुआ दिल और डेड बर्ड की लाश ला के देता है। यू हैव राइटली चोजन, सेड गॉड। तो तुमने बिल्कुल सही चॉइस की है, गॉड कहता है। फॉर इन माई गार्डन ऑफ पैराडाइज, क्योंकि मेरे जन्नत के गार्डन में, दिस लिटिल बर्ड शैल सिंग फॉर एवर मोर। ये छोटा बर्ड हमेशा के लिए सिंगिंग करेगा। एंड इन माई सिटी ऑफ गोल्ड द हैप्पी प्रिंस शैल प्रेस मी। और मेरे सोने के शहर में ये हैप्पी प्रिंस हमेशा मेरी तारीफ किया करेगा। तो हमारी स्टोरी कंप्लीट हो चुकी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।